वागुरु जी का खालसा वागुरु जी की फतेह दिल्ली रहे से भरोसा नहीं केजरीवाल बात की जावे पंजाब पुलिस की सुरक्षा सीएम मान ने चौक बीच लिखी सीती जथेदान साबान दी बैठक अकाली दल का दा बड़ा कदम बागी आगू जिम्मेवारी साहब अली खान हमले को लेके गम गरम सियासत ही सिनाथक थी सिख मंत्री हरजीत सिंह सिजम वालों चोन का ऐलान श्री अकाल तगत साहबेदार सिंह साहब गयानी रघुप्रीत सिंह ने पाँच सिंग साहबान की बैठक छदी मिली जानकारी मुताबक ज्ञानी रघुप्रीत सिंह ने ਹਾਮ ਮੰਪੰਤਕ ਮਾਮਲੇ ਹਮਤੇ ਬਿਚਾਰ ਬਤਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਮਿਤੀ 2 ਜਨਵਰੀ 2025 ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 8:00 ਵਜੇ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਬਕੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘ ਸੇਵਾ ਨਦੀ ਅਕਤਤਾ ਬੁਲਾਇਆ ਜੀ ਕੇ ਜੋਗੇ ਕੇ 2 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਸ੍ਰੀ ਅਮਨ ਅਕਾਲੀ ਨਾਲ ਦੇ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਧਾਰਮਿਕ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾ ਕੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਵੇਗੀ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਵਾਪਸ ਲਈ ਗਈ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੇ ਸਵਾਲ खड़े कि दिल्ली दु मुख दिल्ली की मुख्यमंत्री अतिशी ने कहा कि अरविंद केजरीवाल मारने की कोशिश की जा रही है मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा कि के केजरीवाल सुरक्षा जो पंजाब पुलिस ने बदेसभा करे करता है आम आदमी पार्टी का दोष है कि चौम बचार दौरान केजरीवाल से कई बार हमला होया है अरविंद केजरीवाल से हुए हमले पर मुख्यमंत्री अतिशी ने कहा कि इस समय दिल्ली को बहुत बड़ी साजिश रची जा रही है ऊना क्या के, के जी अनुमान नहीं रची जा रही है इसे चार्जिस पीछे दो खिलाड़ी हन एक भाजपा पक्ष से दूजा दि, दिल्ली पुलिस जो पार्टी जनता पार्टी दे अधीन आती है दो में ही शामिल हन हन अध्यक्ष ने क्या के मुख क्या के इसे देश से आते आज बीच की कोई हजार भक्ति सी जिसनु जी जद पलाश सुरक्षा द्वारा सुरक्षित रखा हो गए थे मुझे का ते हमला होया हो गए हरानी दी गले पुलिस हलम हमला पर नू कभी भी नहीं ए, ए दिली भी इस हो रहा है कि क्योंकि दिल्ली पुलिस जो केजरीवाल सुखे पता करने जिम्मेवार है अमृत शाह ने काम कर का दी दूसरे दूजे पास भगवान मान ने कहा कि के जो केजरीवाल कि जनतक मीटिंग बिचे हैं तो कई बार उन्होंने तल पदार्थ छुट्टे जाते हैं तो कई बार पत्थर छुट्टे आते हैं जो असी हमला बढ़ा नरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं जानदी जाब पुलिस ने दिल्ली पुलिस में देखा है कि के, केजरीवाल से हमला हो सकता है फिर भी पंजाब पुलिस क्या हसाऊकम दिता गया पंत मान जी और मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चिट्ठी लिखी है पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी को रिस्टोर करने की मांग की है और अरविंद केजरीवाल जी की सिक्योरिटी का एक प्रॉपर ऑडिट और उनके हमलावरों पे सख्त कार्रवाई की डिमांड की है पिछले कई दिनों से लगातार अरविंद केजरीवाल जब भी पब्लिक मीटिंग में जाते हैं तो पत्थर कहीं पे लाठिया कहीं पे पेट्रोल जैसे तरल पदार्थ फेंके जाते हैं कहीं पे कोई ना कोई मैन हैंडलिंग की कोशिश की जाती है गाड़ी के पास पहुँच हंगामा किया जाता है लेकिन दिल्ली पुलिस जो है वो ना तो एफ लिखती है हम अगर नाम भी बता दें कि ये ये नाम है उनके तो भी वो लिखते नहीं हैं क्योंकि उनको ऊपर से डायरेक्शन है कि के अरविंद केजरीवाल को फिजिकली हार्म करना है ताकि वो डर के बैठ जाए वो प्रचार में ना निकले और पंजाब पुलिस के पास बहुत एक ठोस सबूत थे इनक्रेडिबल डाटा था इनपुट थी कि दिल्ली में हमला हो सकता है पंजाब में भी हो सकता है तो पंजाब पुलिस ने अरविंद केजरीवाल जी को सिक्योरिटी दी तो उसके बाद जब इनका ड्यूरिंग पब्लिक मीटिंग्स जब इनकी कई चालें फेल हो गई ये तो वो बताई गई हैं जो हो गए इन घटनाएं कई इनके फेल हो गए क्योंकि पंजाब पुलिस वहां तैनात थी वो मुस्तैद थे उन्होंने पहले ही रोक लिया तब इनको उनके अकाउंट को पता चला कि ये तो गलत हो रहा है जो हम सोचते हैं वो हो नहीं रहा तो उन्होंने पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी को हटाने का आदेश दे दिया देखो जो जेड प्लस कैटेगरी में आता है वो देश में कहीं भी जाए उसको उस लेवल की सिक्योरिटी देनी पड़ती है अभी यहाँ हमने चिट्ठी लिखी है इलेक्शन कमीशन को कि जो अरविंद केजरीवाल जी की सिक्योरिटी है उसको रिस्टोर किया जाए और ताकि इसी दिल्ली पुलिस की जिसकी वागडोर जो है वो होम मिनिस्टर साहब के पास है हमें नहीं यकीन है इस पर हमें यकीन नहीं है मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं जब बंगाल में चुनाव हुए लोकल बॉडीज के सरपंचों के पंचायतों के तो ममता बनर्जी ने मुझे फोन किया वहां की माननीय मुख्यमंत्री ने कि जी हमें सेंट्रल फोर्सेस पर यकीन नहीं है जो इलेक्शन करवाएंगी क्या हमें पंजाब पुलिस अलग से दे सकते हो मैंने कहा जी आपको कितने चाहिए आप बता दीजिए तो पांच हजार पंजाब पुलिस के हमारे फोर्सेस अलग अलग अधिकारी अलग अलग सिपाही हमने बंगाल भेजे तो इन पर यकीन ही नहीं है जब किसी को कि ये घपला करवाते हैं ये खुद ये मेरा इलेक्शन लूट के ले जाएंगे उन्होंने ये यह यहां तक कहा था तो पंजाब से बंगाल में इलेक्शन करवाने के लिए हमारी पुलिस गई चलो हमने उसका रेंट लिया हमने कोई ऐसा नहीं कि मुफ्त में भेजा रेंट उस, उनका लिया अभी दिल्ली पुलिस भी कार्यकर्ता बन गई है बीजेपी की कि हमने इलेक्शन जितवाना हमारी जिम्मेदारी है उनके उनको आदेश आ गए हैं अगर आपने फ्यूचर में तरक्की करनी है अगर आपने बड़े अफसर बनना है डीएम को संदेश आ गए हैं आपको वहां ले जाएंगे वहां ले जाएंगे बस दिल्ली जितवा दीजिए एक बार अरे भाई ऐसे जबरदस्ती आप कैसे दिल्ली जीत लोगे डेढ़ करोड़ से ज्यादा लोग वोट करेंगे पहले तो फर्जी वोटें बनवा के या फिर असली वोटें कटवा के कोशिश की उसमें ज्यादातर कामयाब नहीं हो सके अब इस लेवल पर आए हैं कि डंडे रोडे चला रहे हैं तो इसकी हम

इसकारी दी एक बयान में सज्जन ने किया राजनीति लगभग एक दाके तो बाद भविख बी दी भावना में ऐलान कर रहा हाँ कि मैं दोबारा छोड़ नहीं लिया इस सज्जन ने प्रधानत्रसो आहे उन्हनि जी अगवी ऐं कनेडा धनवादे उहो मनू सौप खे मेर रखे विश्वास धनवादी हा अजी सिंह पंजाब के हशियारपुर जिले के पिंड बबेली संबंधित हैं और साल दो हजार पंद्रह में पहली बार कनेडा दा दार्लीमेंट तो मैंबर तक दा पहुंचे सन श्रोमणी अकाली दलर चिफा ने बता कदम चुकद बागी ते थे आगू अहम जिमेवारी सौंपी है जिसके तहत अकाली दल प्रताप सिंह बदाला ने फरीदोट किता है भी जनवरी पार्टी वालों शुरू की गई है विचार मैं सिप मुहिम चलती गई है इस तो अलावा बलिंदर सिंह बाजपा जिन्हों पह जिले का निगरान नियुक्त किया गया सी जो हम जिले बच्चे हरिजेंद्र सिंह धामी जुड़ गए इसे तरह जरैल सिंह मनमान शहर देवा के राजा पूरा फरीदपुर जिले बीच जोगिंदर सिंह जिंदा न जुड़ेंगे प्रीत सिंह प्रधान श्री मुकते जिले बच्चे बलदेव सिंह मान न जुड़ने

तो बाहर निकले उसने उन्होंने मजबूर कर दिता है कि बालीवुड सटारे अच्छे हमला होया कर रहे हैं और तुब्तेबते रहे सन और नाच भी रहे सन भाजपा नेता ने ਨੇ ਕੁਵਾਂਦੀ ਦੇਜ ਦੇ ਨਾ ਗਈ ਮਲੂਸ ਹੈਪ ਦੇ ਕਾ ਵਿਚ ਦੇਖਾਉ ਕੇ ਹਮਲੇ ਖਾਨਨ ਕਤਾਨ ਦਾ ਸ਼ੁੰਦਰ ਬੋਤਿੰਦਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਗੇ ਪਹਿਲਾ ਗਏ ਕਾਨੂੰਨੀ ਦੋਸਤ ਦੇਜ ਵਿਚ ਦੇਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਬੰਗਾਰ ਦੇ ਚਾਕੇ ਦੇ ਕਨਾਲ ਕੋਈ ਮਿਲਦੇ ਸੰਭਾਰ ਹੁਣ ਹੋ ਕੇ ਰਾਂਬੇ ਵਿਚ हन उन्होंने कहा कि हो सकता है कि बंगला कुछ प्रतिये सैबन लेना चाहते हों चंगा है कच्छ कच्चा हाथा देना चाहिए है नज ने दावा किया कि जो कि खानते हमला है ता हाँ कोई बोलता है पर जो कि हिंदू हमने से हमला होंद है ता कोई नहीं बोलता सैपते हमले बिच शिप शैना शैना के मामले बच्च सैना आगू सैना आनंद ने कहा कि शिव इसलिए सैप अली खान दी दीदी की हड्डी बिच चाकू बन गया इस दे बावजूद उसे अंगापन हाथ चाहते पुत नाश तबाह पहुँच गया उसे दी जान बच उसे उस दे खुश होने था मनु नहीं पता के मीडिया से सच्ची पर कद कुछ लोग पूछ पोछा खे की कर रहे हैं शरद बाबर दे नेता रोहित पाबर ने किया कि मेरी नतीस अपील है कि सिर्फ मीडिया दे सामने आके बोलें था उन्होंने राजनाथ सिंह ਮੁਮਲਾ ਚਿਹਰਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿੰਦੀ ਪੰਛੀ ਵਿੱਚ ਬਾਤ ਤੋਂ ਬਾਤ ਲੋਕਾਂ ਕਾ ਪਾਤੀ ਕਰਨ ਦੀ ਆਪਣੀ ਲਗਾਈ ਚੋਸ ਦੀ ਹੈ ਮਨ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨਾ ਬਾਤ ਤੋਂ ਹਮ ਬਰ ਲੈਣ ਗਿੰਤੀ ਵਿੱਚ